Hello and good evening students, and welcome back to Global Online Platform. This is Chandni Sarnkar, and today we are going to cover Thomas More. So he is very important when it comes to the Age of Revival. You have to finish Utopia. You have to cover the other works of Thomas More in detail. Okay. Now you can get my lectures at 9 PM on a daily basis. We have shifted the time. Now video में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि दिसंबर में एग्जाम दिसंबर में ZRF लेने के स्मार्ट प्रिपरेशन करना होगा. उसके लिए ग्लोबल ऑनलाइन आपके लिए लेकर आई है इंग्लिश लिटरेचर का कंप्लीट कोर्स, जिसमें आपको वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे शॉर्ट एंड स्मार्ट के साथ. आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे. इसके साथ ही आपको फुल सिलेबस नोट्स PDF फॉर्मेट में अवेल कराया जाएगा, जिसे आप अपने मोबाइल लैपटॉप में डाउनलोड करके पढ़ सकते हो. इसके साथ ही आपको मॉक टेस्ट प्रोवाइड कराए जाएंगे, जिसे एज इट इज़ क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं. ये फाइनल प्रिपरेशन बहुत हेल्प करता है. तो गिवन कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट करके आप इसे ज्वाइन कर सकते हो. सबसे अच्छी बात इस कोर्स की है दैट यू गोइंग टू गेट पेपर वन कंप्लीट कोर्स फॉर फ्री. सो यू आर सेविंग 3600 रुपीज़, राइट. नाउ फ्री वीडियोस के लिए आप स्टोर पे जाके ग्लोबल ऑनलाइन आप डाउनलोड करोगे. वहाँ पे जाके आप देखोगे कि कोर्सेज अवेलेबल है कैटेगरीज, हर कैटेगरीज में जो आपको चाहिए. इंग्लिश लिटरेचर का जो है आप सर्च करोगे सर्च बार में, यू विल गेट टू नो दैट दिस आर द कंटेंट्स वी आर प्रोवाइडिंग. ओके, सो आपको ड्यूरेशन, फीस, हर चीज़ पता चल जाएगी. कंटेंट बार में जाके आप देखोगे तो यूनिट वाइज जो है, सेक्शन वाइज सारी चीज़ें डिविजन हुई हुई है. इट विल हेल्प यू टू एनालाइज एंड यू कैन ऑल्सो गेट द डेमो हियर. नाउ हर एक यूनिट में थ्योरी, लेक्चर्स, एवेल्युएशन नोट्स, मॉक टेस्ट एंड MCQs आपको मिलेंगे. इसके अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है. इसके साथ अगर आप हमारे पेड कोर्स को ज्वाइन करते हो तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में भी आपको ऐड किया जाएगा, जहाँ पे हर एक सेशन की PDF फाइल जो है अवेल कराई जाती है. लेट्स टॉक अबाउट थॉमस मोर. थॉमस मोर ड्यूरेशन इज 1478 to 1535, एंड आई एम रियली सॉरी फॉर द वॉइस. So the duration is 1478 to 1535. Okay, so you should remember this one because it's very important writer. Now venerated in the Catholic Church as Saint Thomas More. So used to called as Saint Thomas More. Now English lawyer है, judge है, social philosopher है, author है, as we all know, statesman है, and Renaissance humanist की तरह जो है इन्हें note किया जाता है. He is called as Renaissance humanist. Okay, he also served Henry VIII as Lord High Chancellor of England. So you must remember this point. This is very important. So he served Henry VIII as Lord High Chancellor of England. Okay, so Protestant Reformation ke against the. I already discussed Protestant Reformation kya hai. In simple terms, Catholic beliefs, Roman Catholic beliefs se wo bahut zyada jo hai khush nahi the. They were not happy. They were not satisfied. They used to feel that it is corrupt. Okay, so they decided to oppose that and they formed a new form of Christianity. Okay, but Thomas More was against it, and he also stated one line: I die the king's good servant and God's first. I die the king's good servant and God's first. Okay, so you should remember this. Sometimes they ask. Now let me talk about the works of Thomas More. So the first work is A Dialogue of Comfort Against Tribulation. A Dialogue of Comfort Against Tribulation. He actually imprisoned in the Tower of London in 1534. ठीक है, उन्हें जेल में डाला गया था. And क्योंकि Henry VIII के Act of Succession को जो है उन्होंने refuse किया. Why he was imprisoned? Because he actually refused to swear to the Act of Succession in 1534. Now he was also imprisoned because of that. Now book जो है basically किस चीज़ के बारे में बात करती है. Book starts begins with Vincent paying a visit to his uncle. He is terrified by the invasions of the Ottomans and seeks a comfort from Anthony. So Ottoman Empire, Muslim Empire बहुत ज़्यादा फैला हुआ था. जब हम the Age of Revival के बारे में बात करते हैं ना, तो he is actually there is a character Vincent paying a visit to his uncle. He is very terrified by the invasion of whom? Ottomans, and seek comfort from Anthony. Now Anthony tells him that comfort can only come from God. वो कहता है कि God के ही द्वारा जो है comfort आती है. आप बोलते हैं ना ईश्वर का सहारा लीजिए, कुछ जब समझ नहीं आता है तो भगवान के पास जाइए. सो एंथनी वॉज एक्चुअली सजेस्टिंग हिम टू डू दैट. नाउ इसमें जो है
डायलॉग की इंटरप्रिटेशन, तीन मेन इंटरप्रिटेशन आपको मिलेगी, तीन तरह के जो डायलॉग्स एक्सचेंज हो रहे होंगे वो तीन हो रहे होंगे. पहला है द ऑटोमन एम्पायर और एम्परर, देन हेनरी द एट एंड द डेविल. कौन कौन से हैं? द ऑटोमन एम्परर, हेनरी द एट एंड द डेविल. ओके, नाउ लेट्स कवर द सेकेंड वर्क, रेस्पॉन्सियो एड लूथरन. इट्स अ लैटिन टाइटल. ओके, सो इट्स वेरी, इट्स नॉट ईजी टू रिमेंबर, बट आप ध्यान में रखो, देर इज़ नो चॉइस फॉर यू. नाउ इट वॉज रिटन इन लैटिन इन 1523. इट वॉज पब्लिश्ड, और यू कैन से दैट इट वॉज रिटन इन 1523. नाउ हेनरी द एट आस्क्ड हिम टू राइट इट, एंड व्हाई ही वॉज राइटिंग दिस अगेंस्ट द मार्टिन लूथर. सो आई टोल्ड यू इन द फर्स्ट प्लेस दैट ही वॉज अगेंस्ट प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन. ही वॉज एक्चुअली रिफ्यूजिंग द प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन. तो मार्टिन लूथर तो लीडर थे ना, तो उनके जितने भी टीचिंग्स थे उनको रिजेक्ट किया है, उनके अगेंस्ट जो है इन्होंने बोला है इस पर्टिकुलर वर्क में. और किसने कहा था इन्हें करने के लिए? हेनरी द एट, जो राजा थे उस टाइम के. ना एक तरह का रिस्पॉन्स है लूथर से, लूथर्स 1552 ट्रैक्ट अगेंस्ट हेनरी किंग ऑफ द इंग्लैंड. तो लूथर का खुद का भी एक ट्रैक्ट है 1552 का, जो कि हेनरी द एट के अगेंस्ट था, और उसके रिस्पॉन्स में ये वर्क लिखी गई है. आप जब भी वर्क देखोगे ना, तो बहुत सारे लिटरेरी क्रिटिसिज्म, लिटरेरी थ्योरी, बहुत सारे वर्क्स, एक रिस्पॉन्स है. एक राइटर ने कुछ लिखा है, उसके रिस्पॉन्स में किसी ने जवाब दिया है. तो वो सारी चीज़ें जो है चलती आ रही है, अभी भी चलती है. और ये एक फर्स्ट मेजर थियोलॉजिकल वर्क है थॉमस मोर का. ठीक है, नाउ यूटोपिया के बारे में बात करते हैं, और यूटोपिया आपको कवर करना इन डिटेल, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, एक सोशियो पॉलिटिकल सटायर है बेसिकली यूटोपिया. मैंने बताया था पहले, यूटोपियन सोसाइटी, डिस्टोपियन सोसाइटी. यूटोपियन सोसाइटी व्हेन यू आर लिविंग इन अ प्लेस, ओके, यू आर नॉट वेरी मच सेटिस्फाइड विद दैट, एंड यू आर क्रिएटिंग एन इमेजिनरी और फिक्शनल प्लेस दैट इज मच बेटर देन द प्लेस यू आर लिविंग इन. दैट स्टैंड्स फॉर यूटोपिया. ओके, सो सोशो पॉलिटिकल सटायर है किस पे? जहाँ पे भी वो रह रहे हैं इंग्लैंड में, उनकी बहुत सारी चीज़ों से वो खुश नहीं थे. सो ही डिसाइडेड टू फॉर्म अ फिक्शनल प्लेस, और दैट इज़ एन आईलैंड. ठीक है, तो यूटोपिया एक आईलैंड है, जो कि यहाँ पे बताया जा रहा है. और आपको पता होना चाहिए कि यूटोपिया के टाइटल्स बहुत है, मतलब इट इज़ नॉट ओनली यूटोपिया, देर आर लॉट ऑफ टाइटल्स. सो लैटिन में लिखी गई है, तो लैटिन टाइटल्स हैं. बट एक आपको ध्यान रखना है, अ ट्रूली गोल्डन लिटिल बुक, नॉट लेस बेनिफिशियल देन एन्जॉयबल, अबाउट हाउ थिंग्स शुड बी इन अ स्टेट एंड अबाउट द न्यू आइलैंड यूटोपिया. आपको पता चलेगा कि स्टेट में क्या क्या चीज़ें थॉमस मोर के अनुसार जो है होनी चाहिए थी. ठीक है, इसे 1560 में पब्लिश कराया गया है. और वन मोर थिंग दैट यू मस्ट रिमेंबर, दैट इज अ फ्रेम नरेटिव. फ्रेम नरेटिव क्या होता है? फ्रेम नरेटिव बेसिकली स्टोरी इन अ स्टोरी. इफ द टेक एन एग्जाम्पल, मैं अपनी बात बताती हूँ. अगर मैं अपने बारे में बता रही हूँ, अपनी स्टोरी बता रही हूँ, उसमें भी मैं और एक स्टोरी उसमें बता रही हूँ, सो दैट इज़ एक्चुअली फ्रेम नरेटिव. ओके, यूटोपिया का जो स्टोरी है वो फ्रेम नरेटिव होल्ड करता है. एक फिक्शनल आइलैंड सोसाइटी के बारे में वो बात करते हैं, उनके रिलीजियस, उनके सोशल एंड पॉलिटिकल कस्टम्स के बारे में दे आर टॉकिंग. नाउ इस वर्क का जो पहले का नाम है, ठीक है, वो है नुस्कुआमा, जिसका मतलब होता है नो प्लेस. ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि यूटोपिया का मतलब नो प्लेस भी होता है और गुड प्लेस भी होता है, दोनों होता है. ठीक है, गुड प्लेस यू कैन सी दैट दिस इन द नेक्स्ट लाइन. तो फेरी सबसे पहले जो है इस आइलैंड का नाम नुस्कुआमा रखने का डिसाइड हुआ था, दे डिसाइडेड, बट अगेन ही ऑप्टेड फॉर द ग्रीक इन्फ्लुएंस नेम. तो फिर उसके बाद यूटोपिया रखा. यूटोपिया का मतलब होता है गुड प्लेस. पूरी जो बुक है, जितने भी पॉइंट्स है ना, सब ध्यान में रखने हैं. यूटोपिया मीन्स व्हाट? यूटोपिया मीन्स गुड प्लेस. नाउ इट हैज़ टू बुक्स. ठीक है, यूटोपिया में दो बुक्स हैं, और पूरी जो वर्क है गिलिस को डेडिकेट की गई है. ठीक है, किसे डेडिकेट की गई है? गिलिस को डेडिकेट की गई है. ना फर्स्ट एडिशन में आप एक वुड कट मैप भी देखोगे पूरे बुक में. ठीक है, अब बाकी के एडिशंस में आप नहीं देखोगे, लेकिन जो फर्स्ट एडिशन था कंटेन्स अ वुड कट मैप. ठीक है, ना यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है. इस वर्क में बेसिकली बहुत सारे कैरेक्टर्स के वर्सेस हैं.
किसके किसके हैं ध्यान रखना है. पहला तो एक जो है पीटर गिलिस, जिसको ये वर्क डेडिकेट ही किया गया है. देर इज अनदर पर्सन गेल्डन होवो, एंड देन द थर्ड वन कॉर्नेलियस ग्रेफियस. ठीक है, कॉर्नेलियस ग्रेफियस. नाउ दीज आर द फैक्ट्स दैट यू मस्ट रिमेंबर. देन लेट्स डिस्कस द बुक वन फर्स्ट. ओके, सो बुक वन एक्सचेंज इज द डायलॉग ऑफ काउंसिल, वे यू विल बी सीइंग बिगेंस विद रिटन कॉरेस्पॉन्डेंस बिटवीन थॉमस मोर एंड सेवरल पीपल ही हैड मेट इन यूरोप. जितने भी लोगों से वो मिलते हैं ना, उनके बारे में आपको बुक वन में देखने के लिए मिलेगा. जैसे पीटर गेल्स से मिलते हैं, देन टॉन वलार्क जो वर्क ऑफ एंड वर्प से मिलते हैं, हेरोनिमस मिलते हैं, देन काउंसल्स और टू चार्ल्स द फिफ्थ. ये सारे जो कैरेक्टर्स हैं इसे मिलते हैं. जो भी चीज़ें वो सीखते हैं उसको इस लैंड में, इस वर्क में वो डालते हैं. ठीक है ना, फर्स्ट डिस्कशन जो है रफेल के साथ हो रही है. यूरोप के जितने भी इल इफेक्टिंग चीज़ें थी, मॉडल इल्स इफेक्टिंग चीज़ें जो थी, जो भी चीज़ें से यूरोप बहुत ज़्यादा परेशान था. जैसे किंग का हमेशा से आदत था कि बहुत सारी ऐसी चीज़ों पे पैसे खर्च कर देना जिससे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा हो. ठीक है, तो इस सारी चीज़ों से वो परेशान थे. उन्होंने इस चीज़ को भी क्रिटिसाइज़ किया है कि चोरी करने पे जो है मारने की सज़ा मिलती है, या फिर कह रहे एग्जीक्यूट करने की सज़ा मिलती है. उनका मानना था, मतलब दे यूज़ टू फील इन यूरोप दैट जो चोरी करता है ना, वो फिर जिस पकड़े जाने के डर से उस इंसान का मर्डर भी कर सकता है. सो दे यूज़ टू फील कि उसे भी जो है डायरेक्ट एग्जीक्यूट करना चाहिए, जड़ से ख़त्म करना चाहिए. बट अकॉर्डिंग टू थॉमस मोर दिस इज़ नॉट द वे टू डू इट. सो इसको भी क्रिटिसाइज किया है, इस बात को भी. नाउ मूविंग ऑन, रफेल के बारे में मैं बता दूँ. रफेल भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है यहाँ पे. रफेल अपने आप को बहुत ज़्यादा प्लेटो से जोड़ते हैं. प्लेटो का मानना था कि एक फिलोसोफर जो है बहुत अच्छा किंग बन सकता है. सो अकॉर्डिंग टू रफेल, गुड गवर्नेंस और किंग्स जो है मस्ट एक्ट फिलोसोफिकली. ठीक है, फिलोसोफर होना चाहिए, फिलोसोफिकली उसे काम करना चाहिए. ये हो गई फर्स्ट बुक की डिटेल्स में जो बातें थी. बुक सेकेंड जो है डिस्कोर्स ऑन यूटोपिया. अब यूटोपिया के बारे में बात होगी कि कैसे लाइफ वो जीते हैं, क्या चीज़ें वो करते हैं. रफेल जो है ट्रैवल करता है और फर्दर एंड फाइंड द आइलैंड ऑफ यूटोपिया. वहाँ वो उसे मिलता है. तो किसे मिलता है? रफेल को ही मिलता है ना. वहाँ पे वो 5 साल बिताते हैं और सारी चीज़ों को जो है ही वॉज एक्चुअली ऑब्जर्विंग एवरी लिटिल डिटेल ऑफ द प्लेस, अबाउट द पीपल, about the customs, rituals and everything you can think, and he was actually noting it down. Okay, देखिए पूरे आइलैंड में 54 सिटीज़ हैं. कितने सिटीज़ हैं? It has 54 cities. Each city जो है 4 equal parts में divided है. There are 54 cities in the whole island, and हर city जो है 4 parts में, equal parts में divided है. नो, कैपिटल जो सिटी है वो कौन है? एमेरोट. क्या है? एमेरोट. एंड इट सिटी हैज़ नॉट मोर देन 6,000 हाउस होल्ड. हर सिटी में 6,000 से ज़्यादा घर नहीं है. ठीक है, कितने नहीं है? 6,000 से ज़्यादा घर नहीं है. हर फैमिली में 10 से 16 अडल्ट हैं. 10 एंड 16 अडल्ट बिटवीन, दोनों के बीच, 10 से 16 के बीच में. ठीक है, नाव अब देखिए सिस्टम. हम लोगों का सिस्टम क्या है? पंचायत, उसके बाद जो है पार्षद, उसके बाद और भी चीज़ें जो ग्रेजुअली बढ़ती है एक सिस्टम में, हायरार्की जो हम फॉलो करते हैं. तो यूटोपिया में भी देवर फॉलोइंग एन हायरार्की. 30 हाउस होल्ड मिल के जो है सिफोग्रांटस बनाता है, जिसे फैलर्कस भी बोला जाता है अकॉर्डिंग टू द राइटर. एवरी 10 सिफोग्रांटी जो है ट्रेनी बोरस बनाता है. 200 साइफोग्रांटी जो है एक सिटी बनाती है, और वहाँ पे एक प्रिंस को इलेक्ट करते हैं वो लोग. ठीक है, 200 साइफोग्रांटी. अब प्रिंस को जो अलॉट करते हैं और इलेक्ट करते हैं, उसे सीक्रेट बैलेट की तरह इलेक्ट करते हैं, और पूरे लाइफ टाइम के लिए वो रहता है जब तक वो मरता नहीं है. बट देर इज़ ऑल्सो अ वे टू इराडिकेट और एक्सक्लूड द प्रिंस इफ़ ही वुड बी इन सम काइंड ऑफ इल बिहेवियर. ठीक है, कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जो अच्छी नहीं है, तो उसके वजह से ही जो है प्रिंस को हटाया जा सकता है. अदर देन दैट देयर वॉज नो रीजन फॉर दैट. नाउ
देखिए यहाँ पे रिमूव्ड फॉर सस्पिशन ऑफ टायरनी. ना पूरे यूटोपिया में कोई भी प्राइवेट प्रॉपर्टी खरीदने का कोई भी जो है आप कह लो कस्टम नहीं है, उन लोगों का रिचुअल नहीं है, उन लोगों में हैबिट नहीं है, ये चीज़ें होती ही नहीं थी. प्राइवेट प्रॉपर्टी वो लोग खरीदते नहीं थे और वेयर हाउसेस में गुड्स जो है स्टोर किए जाते. जैसे हर किसी के घर में होगा ना एक स्टोर हाउस होता है, तो यूटोपिया में एक पब्लिक स्टोर हाउस होता था जहाँ पे लोग करते थे, स्टोर करते थे. बट जब किसी से ज़रूरत पड़ी उन्होंने बोला, उन्होंने ले वो ले गए ऐसा. और किसी भी घर में लॉक्स नहीं होते थे. जस्ट इमेजिन लोगों में कितना भरोसा होगा कि लॉक लगाया ही नहीं है, दिनों की कोई कुछ नहीं ले जाएगा. सो नो लॉक्स ऑन द डोर ऑफ द हाउसेस. ठीक है. नाउ हर 10 साल में जो है सिटीजन्स के द हाउसेस जो होते थे, मतलब घर जो होते थे वो रोटेट होते थे. ठीक है. हर 10 साल में घर जितने भी थे ना सब रोटेट होते थे. और सबसे ज़्यादा जो फेमस ऑक्यूपेशन था, जैसे आप यूपी के बारे में बात करो या फिर और भी बहुत सारे जो हैं स्टेट्स के बारे में बात करो, डिपेंड्स ऑन एग्रीकल्चर. तो इटोपिया भी जो है एग्रीकल्चर पे बेस्ड है. इटोपिया का मेन जो ऑक्यूपेशन है वो एग्रीकल्चर है. यहाँ पे और एक अच्छी चीज़ ये है, वुमेन वर नॉट सपोज टू एक्चुअली टू हैव इक्वल राइट्स. बट पूरी तरह से इक्वालिटी नहीं थी, बट बहुत सारी चीज़ें मॉडर्न वर्ल्ड से तो बेहतर है. वहाँ पे वुमेन जो है मेन की तरह ही काम कर रही हैं, सारी चीज़ें सेम है. लेकिन क्या होता है, बट स्टिल ही दे यूज़ टू बी इन हाउस होल्ड. दे वर रिस्ट्रिक्टेड कि आप काम करो ही, मतलब घर पे आपको काम करना ही है. यू कैन सी दिस इन आर मॉडर्न टाइम्स. आप घर पे भी काम कर लो, बाहर में भी काम कर लो, सारी चीज़ें आप कर लो, जस्ट हैंडल इट. ठीक है. तो सेम थिंग इज़ हैपनिंग, बट कंडीशन थोड़ी बेहतर थी. एसेंशियल ट्रेड्स जो थे इसमें से कोई ना कोई जो चीज़ तो सीखनी ही थी. जितने भी सिटीजन्स थे ना, या तो वीविंग सीखो, कारपेंट्री सीखो, मेटल्स इचिंग सीखो या मशीनरी सीखो, ये चार में से आपको कोई ना कोई स्किल तो आनी ही चाहिए. एंड दे यूज़ टू बिलीव 6 घंटे से ज़्यादा काम हम नहीं करते हैं. ओके, 6 घंटे से वो कभी ज़्यादा काम नहीं करते थे. बट हाँ, कुछ ऐसे सिचुएशंस होते हैं, अगर सामने वाले की इच्छा है तो वो ज़्यादा टाइम तक काम करते थे. दे यूज़ टू वर्क फॉर लॉन्ग आवर्स. ओके, अकॉर्डिंग टू देयर ओन इंटरेस्ट, इट वॉज नॉट फोर्स्ड. ठीक है. अभी देखो लेजर टाइम में आप क्या करते हो, जब भी आपको खाली टाइम रहता है तो क्या करते हो, ऐसे मूवीज़ देखोगे, वेब सीरीज़ देखोगे, नहीं तो फिर कॉल पे बात करना है आपको. लेकिन दे यूज़ टू इनकरेज पीपल टू लर्न समथिंग न्यू. ठीक है. वो नई नई चीज़ों के लिए जो है सीखने के लिए प्रोत्साहित करते थे, लोगों को इनकरेज करते थे कि आप जो है सीखें जितना भी खाली टाइम आपको मिल रहा है. नाउ मूविंग ऑन, नाउ फोकस कीजिए. यहाँ पे जो है हर घर में जो है 2 स्लेव्स होने ही चाहिए थे. ठीक है. एवरी हाउस होल्ड हैज़ 2 स्लेव्स. ठीक है. उनका कुछ सिस्टम था, या तो स्लेव्स उसी कंट्री के होते थे या अदर कंट्रीज़ के होते थे. इनका ट्रेडिशन में ये भी आता था ज्वेल्स जो है, जैसे अभी तो बड़े बहुत ज़्यादा ज्वेल्स पहनते हैं. हम लोगों के कल्चर में ऐसा होता है कि बड़े जितने हो उतना ज़्यादा ज्वेल्स पहनो, ज्वेलरी पहनो, या तो डजेंट मैटर सोने के हो या फिर किसी चीज़ के, बट ऑर्नामेंट एक्चुअली इन्हांसेस. इनका था कि ज्वेल्स जो है बच्चों के द्वारा पहनी जाती थी, और जब वो बड़े हो रहे होते थे ना वो उसे छोड़ देते थे. जब वो मैच्योर होते थे तो उसे स्किप कर दिया, उसे हटा दिया, नहीं पहना. ठीक है. वहाँ पे बहुत सारे रिलीजियस थे, जैसे कोई मून को मान रहा है, मून वर्शिपर्स हैं, कोई सन वर्शिपर्स हैं, कोई प्लैनेट वर्शिपर्स हैं, एंसेस्टर वर्शिपर्स हैं, और या तो मोनोथेइस्टिक है. ठीक है. लेकिन हर मानने वाले, हर रिलीजन के जो मानने वाले थे, एक दूसरे के लिए टॉलरेंट थे, मतलब एक दूसरे के भावनाओं को समझते थे, हर एक दूसरे को जो है रिलीजन्स को भी समझते थे, उनको रिस्पेक्ट करते थे. ये बहुत अच्छी चीज़ है, आप सीखिए. नाउ देयर इज़ अ लाइन, बट इफ़ दे आर मिस्टेकन एंड इफ़ देयर इज़ ईदर अ बेटर गवर्नमेंट और अ रिलीजन मोर एक्सेप्टेबल टू गॉड, दे इम्प्लोर हिज गुडनेस टू लेट देम नो इट. ठीक है. व्हाट इट सेज, बट इफ़ दे आर मिस्टेकन एंड इफ देयर इज़ ईदर अ बेटर गवर्नमेंट और अ रिलीजन मोर एक्सेप्टेबल टू गॉड, दे इम्प्लोर हिज गुडनेस टू लेट देम नो इट.
इनमें एक और बात थी, वो पनिशमेंट में बिलीव नहीं करते थे, ये आप ध्यान रखिएगा, पनिशमेंट में बिलीव नहीं करते थे। अभी तो देखोगे कि बच्चों को भी समझा रहे हैं तो एक थप्पड़ मार दिया, आप समझ नहीं रहे हो, और हला करके बता दिया उनको। बट दे यूज टू बिलीव कि देर शुड बी नो पनिशमेंट सिस्टम। यहाँ पे मैंने ये पॉइंट पहले ही बताया कि वुमेन एंड मेन आर सब्जेक्टेड टू इच अदर, बट स्टिल वुमेन आर रिस्ट्रिक्टेड टू कंडक्टिंग हाउस होल्ड टास्क फॉर द मोस्ट पार्ट। ठीक है, दोनों एक दूसरे सब्जेक्ट, मतलब दोनों एक दूसरे के प्रति जो है जिम्मेदारी लेते थे, बट स्टिल जब हाउस होल्ड चोर्स की बात आती है तो वुमेन वे सपोज टू टेक द मोस्ट पार्ट। ठीक है, बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट वगैरह तो नहीं देखने देखी गई, बट यहाँ पे आप देखोगे कि विडोड वुमेन जो थी, कुछ विडोड वुमेन जो थी प्रिस्ट बनी। गैबलिंग, हंटिंग, मेकअप, एस्ट्रोलॉजी डिस्करेज किया जाता था वहाँ पे। अभी तो मोबाइल पे भी आ गया है सट्टेबाजी आप करो, एंड दे आर ट्राइंग टू इंडल्ज यू इन टू इट। वो बता रहे हैं आप पैसा लगा सकते हो, लूडो खेलो आप पैसा लगा सकते हो, आप इतना जीतोगे। हंटिंग बैन है, मेकअप, एस्ट्रोलॉजी, आई वोंट से एनीथिंग ऑन दिस एंड ऑन दिस इज वेल। नाउ ये कभी नहीं चाहते थे कि वॉर हो, किसी तरह के वॉर को जो है वो पसंद नहीं करते थे। अगर कभी फाइट होती भी थी तो दे यूज टू कैप्चर द प्लेस इंस्टेड ऑफ किलिंग पीपल। ठीक है, वो मारते नहीं थे, वो चाहते थे कि कैप्चर की जाए, ऐसा ना हो कि बस मतलब खून खराबा हो, ऐसी चीज़ वो नहीं करना चाहते थे। ठीक है, इट फील्स लाइक महात्मा गांधी, वेट अ मिनट, नाउ इन्फ्लुएंसेस देखो, द सिटी ऑफ द सन बाय टोमासो कैंपनेला, डिस्क्रिप्शन ऑफ द रिपब्लिक ऑफ क्रिस्टियानोपोलिस बाय जॉन्स वैलेंटाइनस एड्रिए, न्यू एटलांटिस बाय फ्रांसिस बेकन एंड कैंडिड बाय वोल्टेयर। इसमें इन्फ्लुएंसेस देखोगे आप, इन सारे वर्क्स में बहुत ज़्यादा यूटोपिया के इन्फ्लुएंसेस आपको देखने के लिए मिलेंगे। नाउ थैंक यू सो मच, विल मीट इन द नेक्स्ट लेक्चर। ओके, ऑल द वेरी बेस्ट एंड कीप रिमाइंडिंग योर सेल्फ टू रिवाइज।